बंदर, आज आम कितने मीठे हैं। बिल्ली, अरे एक मुझे भी दे देना। पहले पेड़ पर चढ़ो। बिल्ली हूँ भाई, बंदर नहीं। दोनों हंसते छपाक की आवाज। दूध, चल दौड़ लगाते। ऊपर से मैं तेज और नीचे से मैं, दोनों। अरे हम तो बराबर पहुंचे। चलो आधा आधा पीते हैं। दोस्ती में यही मजा है।